जी उन्हें नज़र मारो तारू कोई तरह के ने इन्हें साइज तक ही सकने है नज़र मारो लानी नियमता ने सोने फल फ्रूट लगे हुए बूटियां नाल जी लाने में भाई बस सुबह आड़ू पके बड़ा मीठा आड़ू ने बाग है ना भाई था तो कम करने हो यारू किन्ने ता आयो नहीं आड़ू खरीदा हुआ ठेकेदार हो को जिन्होंने बाग है ना जी उन्होंने को बाग खरीदा हुआ बस लाने पे जो ना लाई तो फिर बेचने होने आगे सेल करने तुसा लाई तक ही जा खन्ने हो एक खन्ने डडियाल जमान चौक इस्लामगढ़ चकसवारी आगे पीछे इलाके सेल करने तो इतना आरू कितना लगा बस पौधे च इस पौधे लगाओ उसी कम अज़ कम 70 तो 80 मन आड़ू लगाओ तो आरू ऐसे ही तैयार हो माशाल्लाह बहुत मीठा आड़ू है साइज थोड़ा दरमियाना है मगर है मीठा आड़ू है तो पहले भी तू किन्ने सो या जिन्हों पहली दफाई करन ले हो पहले भी किन्ने साइज तो सही मुनासिब रेट पर लपना बिल्कुल मुनासिब रेट है कोई लगना जी माशाल्लाह की भी रिलीफ है मुनासिब रेट है वैसे बडियाल रेट इस तरह 400 रुपये ऐसी 150 रुपये बेचते हैं जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों मेज़बान छोटा परदेसी एक नई वीडियो पर यार उम्मीद करता तक ने सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो अज ने जुम्मा सारे भैन भरा की मारी तरफों जुम्मा मुबारक तारीख हुई गई ने 5वें महीने की पहली 2026 तो इसलिए टाइम हो गया ने 6 बजी 10 मिनट ना तो अज इसलिए मौजूद ने मावे ताजे बागै इतना माशाल्लाह होने सीजन है आपने आड़ू आना और इसलिए सही तैयार है और भी चीज़ा जो बागें लगियां वो भी तुसें दसा तो छोटा परदेसी ना नारिया ने अगर वीडियो पसंद अच्छा लाजमी छोटा परदेसी चैनल सब्सक्राइब करके भैन भ्रांता दोस्तों याद शेयर करो हूँ चलो वीडियो की तरफ जी है फिलहाल नज़र मारो बागै नहीं ताज़ा सूरत हाल जी माशाल्लाह जी बागै विच पहुंची आए ने नज़र मारो ये बाग ने चौधरी ताज साहब ना जेह्ड़े उ'नें पर आड़ू कनीते जाने पे ने शामी है मैं दिहाड़ी इत्थां ते सूरज उसी ते कैमरे पर लगसी माशाल्लाह जी चेक करो हूँ जुल्ले हाँ दरवाजे कोल उत्थों जाइना जेह्ड़ा अगला व्यू आना वो तुसेंगी दस्सने आं जी माशाल्लाह जी पहले पौधे आई जाने ने टमाटर ने जेह्ड़ी साइड पर उस तो गै माशाल्लाह जी आई जाने मर्चां ने पौधे ने जेह्ड़े इस साइड पर लगे हुए ने ये काफ़ी सारे लगे हुए ये नज़र मारो अगे ना कि तुसें जूम कर दसा ने ना मर्चां भी लगियां उ'नें पा तुसां तक वाली ये की सकने हो सारे पौधे ना मर्चां लगियां उ'नें फिर अग्गें आई जाने ने अंबा ने अंबा नाल भी निक्कियां निक्कियां मुकलियां लगियां वा नज़र मारो ये जरा पार इसी काफ़ी सारियां माशाल्लाह जी लगियां उ'नें चेक करो मज़ीद जुल्ले इधर क्या इधर दसने फिर है माशाल्लाह जी इत्थै अग्गें जियां अच्छे ने मर्चां ने पौधे हत्था तक तो अ'ऊं तुसेंगी दस्सना ने मर्चां है नज़र मारो निक्कियां निक्कियां लगियां उ'नें इत्थै तक अच्छे ने मर्चां ने जेह्ड़े इंटर सो शायद पहले 4-5 क्यारे जेह्ड़े काफ़ी बड़े बड़े ने मर्चां ने हत्था तक फिर ये अगले जेह्ड़े ने ना जिस तरह हमारा ख्याल आ ये बल्लां ही ये टीनियां कद्दूआं नियां सन मिगी स्हेई नहीं पता ने ये गा माशाल्लाह जी अंबा ने पौधे ना मुक्तियां जिसियां लगियां वा थोड़े जे कोलू जे दस्सना ने ये है नज़र मारो ये गा जिस तरह हमारा ख्याल ने ना ये आई जानियां बल्लां जेह्ड़ियां दो लेना पढ़ने इन्ना ना मिगी स्हेई नहीं पता ये उस्ताद लगे हुए उन्होंने कोलों पुच्छने आं एह् बल्लां किसनियां फिर तुसेंगी दस्सने आं इस साइड पर आई जानी ने गोभी जेह्ड़े बूह्टे दिक्खने पे ने तरो ताज़ा स्हेई बड़े बड़े एह् अच्छे ने गोभी ने एह् माशाल्लाह जी चेक करो गोभी नाल आई जाने टमाटर ने तो इन्हें पानी लगा सी चेक करो जगह जे सिज्जी भी ना इन्हें पानी लगा सी थोड़ी देर पहले तो नज़र मारो माशाल्लाह जी टमाटर ये देखो माशाल्लाह जी इधर नज़र मारी सकने हो जिसे आने काफ़ी बड़े बड़े नहीं टमाटर लगे हुए
ये जी पूरी लेन ने ना रोठा के यारा बड़ा ने ये सारा ने टमाटर आना फिर गए जाना ने प्याज जरा ये ने तो क्या करी सकने हो ये है तो मारो निका जा प्याज है पौधा बूटा है जरा ये सारा गया प्याज ने तो फिर नाल है असा जिस माने आए ने आड़ू ये है तो मारो तो इसलिए उस्ताद लगे वे पौधे नालू आड़ू लाने पे ने वो भी तुसा की दसने ये जेह्ड़े गोभी ने पौधे इन्हां नाल ने पालक है जा करो जी ये माशाल्लाह जी यह जरा पौधा ने इसी नज़र मारो तो इसलिए आड़ू तैयार ने उधर नज़र मारो जेह्ड़े भाई यारे वो चढ़े हुए बूटे पर जेह्ड़े आड़ू है वो खोने पे ने वो बुनी सट्टने पे खोई तो ना तोड़ने पाने पे ने तो इस साइड पर नज़र मारो ये पार ये जरा बूटा सी आड़ू आना आड़ू जरा तैयार होने वजन ज़्यादा होना इस वजह तो है पारू नहीं ये बची गया ये माशाल्लाह जी चा करो जी है पौधा प्रूफ भाई खोने पे इन्हें को दुआ सलाम करते हैं अस्सलाम वालेकुम सलाम जनाब क्या हाल है ठीक हो खैर अल्लाह ना शुक्र है भाई तुसा सुनाओ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लानी नियमता ने सोने फल फ्रूट लगे हुए बूटियां नाल जी लाने में भाई बस सुबह आड़ू पके बड़ा मीठा आड़ू ने बाग है ना भाई था तो कम करने हो यारू किन्ने दा आयो नहीं आड़ू खरीदा हुआ ठेकेदार हो को जिन्हों ना बाग है ना जी उन्होंने को बाग खरीदा हुआ बस ये लाने पे जरा ना लाई तो फिर बेचने होने आगे सेल करने तुसा लाई तक जा खन्ने हो ये खन्ने डडियाल जमान चौक इस्लामगढ़ चकसवारी आगे पीछे इलाके सेल करने तो इतना आड़ू कितना क लगा बस पौधे च इस पौधे लगाओ उसी कम अज़ कम 70 तो 80 मन आड़ू लगाओ तो आड़ू ऐसे ही तैयार आओ माशाल्लाह बहुत मीठा आड़ू है साइज थोड़ा दरमियाना है मगर है मीठा आड़ू है तो पहले भी तू किन्ने सो या जिन्हों पहली दफाई करन ले हो ना पहले भी किन्ने साइज तो सही मुनासिब रेट पर लभना बिल्कुल मुनासिब रेट है कोई मतलब बना लो ये माशाल्लाह की भी रिलीफ है मुनासिब रेट है वैसे बढ़ियाल रेट इस वक्त 400 रुपये ऐसे 150 रुपये बेचने हैं 150 रुपया किलो सेल करने 150 रुपये किलो आवाम खुशी ना खाने ये तुसा दा दुकाना पर देने हो या गड्डियां भाई बेचने हो दुकानों पर भी देने हैं गड्डियों पर भी बेचने हैं ठीक हो गया बड़ी मेहरबानी भाई तुसा नहीं शुक्रिया जनाब ओके जी थैंक यू जी है माशाल्लाह जी चेक करो उन्हें कहा जब पार पौधा ने ये पौधा ढठा ने बुन ये भी तुसें कोल जाइता है दसने पा चेक करो जी है जरा पौधा ने ये बुन ढठा ने है चेक करो तो आड़ू माशाल्लाह इस नाल भी जिस आने ने वो भी लगे हुए ने इस साइड पर नजर मारी सकते हो इसलिए होना नहीं जिसले आड़ू लगने नाल पौधे वजन ज़्यादा होना एक साइड पर टी पिया ने जरा इन्हें इस साइड पर मावे साहब ने कोठी है कुछ टाइम पहले वीडियो बनाई सी नजर मारो तो माशाल्लाह जी जिन्हें पौधे आड़ू लगे हुए ना तुसें नजर मारो अगर 15 तो ज़्यादा आड़ू ने नाल हूँ ये है माशाल्लाह जी है चेक करो पौधा कितना का तो आड़ू देखो माशाल्लाह कितने लगे हुए ये हम थोड़े जितने महीने में मारने ये तो आड़ू है पर यार खोने पे फिर एक ख़त्म हो जाते हैं तो क्या था 2 दिहाड़े लगने कितने दिहाड़े लगने तो खोने पे ये पौधा तो को हूँ जिले मसीद लग्या अगले जेह्ड़े पौधे वो भी तुसें दसने जेह्ड़े पौधे दसो ना सारे थल्लै लमके हुए इसी वजह होनी वजन नहीं वजह तो हूँ ये जेह्ड़े ये भज्जे हुए ने टालियां इ'यां भज्जियां वा है चेक करो ये तक कही सकने हो ये तक कनक राइस ने वो कपन गई ने ये इस तो बाद ये तक माशाल्लाह
जितने पौधे ना पत्तन ने उतने इन्होंने आड़ू भी लगे हुए। हूँ जरा पौधा है थोड़ा निक्का आ, इसमें कोल माशाल्लाह ने दसने वाले चेक करो आड़ू चारों तरफ तुसें दसना है। नजर मारो वाली आड़ू कितने लगे हुए। बाग आ जिसे ने काफ़ी दूर तक ने हूँ जुलने उधर एंड पर वो दसने ये साइड पर सड़ते हैं जिसी आने निक्की निक्की बल्लाइयाँ नजर मारो नाल प्याज ये साइड पर क्या पौधे जाने ने थोड़े जे निक्के हूँ वो पार जुस्सा ने उस पार जगह पर नहीं आड़ू खोई तरह रखे ने तुसें जे ते दसने जी उन्हें नजर मारो तो आड़ू खोई तरह रखे ने इन्हें साइज तकी सकने हो तुसा फिर नजर मारो एक ला बुनटे ने ना उलाए थोड़े जे खराब हो जाने नजर मारो इसलिए सही तैयार ने उस तो बाद आगे जे पेटी पे भी टुकड़ी इसने भी आड़ू पे ने हूँ ज़्यादा पौधे वो खाली हो गए ने नाल भाइया जे लगे हुए ना वो नालों नाल खोने पे ने हूँ जे पर लगे हुए ने ये बिल्कुल निक्के निक्के ने जदों जियां वो खोई रहे दो त्रै दिन जियां ये भी तैयार हो जासन जी नजर मारो बिल्कुल एंड तक साउन पहुंची आए ने इतना नाल अड़ाई सी भी कणक भी वो भी हूँ कप्पी छोड़ी ने हूँ जुल्ले वो एंड पर तो तुसें पूरे बागें व्यू दसने मेरे नजर मारो कणकां बाद खुलना शुरू होइयां जनवारे जेह्ड़े चढ़ने पे ने हूँ बागें दा टोटली व्यू चेक करो माशाल्लाह जी काफ़ी जिसी आने ने बड़ा है बाग ने हूँ जिसदा मजीद उधर गया तो तुसें माशाल्लाह जे आड़ू पौधे सने वो फिलहाल जेह्ड़े सारे सने मैं सारे दसी छोड़े ने बागै बिच माशाल्लाह काफ़ी लगे हुए ने एह् नजर मारो अगर उन्हें जरा पौधा आ ये भी तकी सकते हो फिर गए निका जरा ये भी नज़र मारी सकते हो इतना बागै बिच सुना मैं एक चीज़ तो लाजमी बना होना है पार्च की कोठी है ऐसा भाई एक आधी जी छतरो उन्होंने मकान है तो वो गए सन इंग्लैंड हूँ इंग्लैंड तो वापस आई गए वे नज़र मारी सकते हो जी माशाल्लाह जी बागै ना जेह्ड़ा टोटली आड़ू वाला व्यू सी ना वो मैं तुसें कराई छोड़ेआ तो मजीद जुस्सा उधर अग्गै जेह्ड़े होर पौधे नहीं है वो तुसेंगी दस्सने तो इसलै हूँ 6:30 बजे टाइम होई गया ने शामी लै अच्छे ने फिरदा होना ध्याड़ी अच्छी होना सूरज की रोशनी सीधी लगनी ने कैमरे पर तो अगर वीडियो पसंद अच्छा लाजमी छोटा पर देसी चैनल सब्सक्राइब करने के भैन भ्रांदर भी शेयर करें ने इंशाअल्लाह जी कल या परसों जैसा तो मेरा छत्तो एक और बाग आया चौधरी नज़ीर साहब ना उस बागै च भी तुसें जाइयै लाजमी व्यू चेक करा सकने हूँ इस साइड पर तक्को एक पौधे अच्छे ने ये ने माल्टियां ने पूरी लेन माल्टियां नहीं ने ये नजर मारो पूरी लेन माल्टियां ने पौधियां नहीं ने जरा माल्टियां सीजन होना उसलै इन्होंने माल्टे लगे होने क्या प्याज है जाना उस तो बाद ये जरा बड़ा इसना मिगी से नहीं पता ने जरा ये नहीं कुछ भैन भैन की पता आया लाजमी कमेंट बस मिगी ये सारा प्याज ने जरा बन लगा उन्हें प्याज तो जे बड़े पौधे ये आड़ूआ ने चेक करो इन्होंने से नहीं पता लाजमी कुछ भैन भैन की पता आया कमेंट बासी आड़ू तकी सकते हो ये तकरीबन अद्धे ज़्यादा बाग आड़ू आने ज़्यादा आड़ू ने पौधे लगे हुए हूँ मजीद जुस्सा पार उत्थों जाइना जरा अगला भी होया तुसें दसने जी उन्हें जरा पौधा जाना है लफकाटा ना चेक करो फिर हमारा ख्याल है बोर हुई भी इतना पानी है जाए बागे ने पता एक दो टैंकियाँ पूरी नहीं पड़ी इस वजह तो बोर ही था लाजमी चेनी होनी ने उन्हें क्या भाई यार इन्हों को दुआ सलाम कर दें अस्सलाम वालेकुम भाई क्या हाल है भाई तुसा ना क्या
इतना कम करने हो? नहीं साथ रहने अच्छा इतना रहने हो। और सुनाओ सेहत भी ठीक है? इधर बागा भी छिसला है, किरे किरे पौधे लगे कोई पता है नहीं को नहीं? मिर्चा भी लगे हुए, टमाटर अमरूद लगे हुए, आड़ू। अच्छा जी अच्छा करो अमरूदा ने पौधे जिन्हों ना अमरूद लगे हुए, यह गल है अमरूद लगे हुए नाल। जी अच्छा करो नाल ही साइड पौधा आ जाना गुलाबा ना। कीड़े लगे हुए अमरूद में। जी कीड़े लगे अमरूदा ही हाय हुए कीड़े। ओहो ये सारे की है अद्धियां की है? हाँ कोई कोई की एक और कोई चेक करो ना, एक और खोलो। कोई कोई सही है ना, कच्चे सही है। नहीं अच्छा एक और खोलो चेक करो से चाहे को नहीं। क्या ना कच्चा दरमियाना जा है, सही हो दरमियाना जा खोई चेक करो ना उस विच ये खा। आई आखो ये चेक करन लेने अन भाई यार कीड़े पता करो सटी चलो सारे कीड़े आने ने जी है माशाल्लाह जी। हारू खोईता है टेल है ने तो बाद चेक करते हैं इस साइड पर भी है। उस तो बाद जेडे ने वो इस साइड पर ने हूँ जेडे सारे भाई आड़े वो इधर लगे हुए ये हूँ खोने पे ने। अच्छा करो जे स्नूकी सी वो वापस आई गए ने खाली हारू बेची आई सारे। अच्छा करो ये जाना ब्लॉग में उम्मीद है सारे भैन भरा की पसंद आया सी अगर पसंद आया हुआ लाजमी छोटा पर देसी चैनल सब्सक्राइब करो अगर भैन भरा दोस्तों याद शेयर करो। उम्मीद दो इजाज़त अगर इनकी रे कुछ और वीडियो दोस्तों खुदा हाफिज़।